हाय दोस्तों, ये देखो ब्रिज का काम चल रहा है। अभी ब्रिज का पहला वाल हम लोग बना रहे हैं। ये देखिए, आप लोग देखिए, इसका 8 मीटर हाइट है। देख सकते हैं, ये देखो फोल्डिंग लगा हुआ है कितना ज़बरदस्त। और सरिया भी एक नंबर बांधा हुआ है, आपको दिखाते हैं। 70 सेंटी पे वाल है ये चौड़ा। और मेन वाल है ये 1 मीटर का चौड़ा। ये मेन वाल है, ये 1 मीटर का चौड़ा वाल है। देखिए कितना ज़बरदस्त काम चालू है। देखिए ये देखिए, स्टील 150 पे है। और स्टील कितना भारी स्टील डाला है। और इसका शटर भी बन रहा है। ये देखो कंडीशन हो गया। और इसका शटर भी बन रहा है। देखिए हम लोग को दिखाते हैं, शटर भी कितना हैवी बन रहा है। ये देखो, ये मोड़िया है 2। ये देखो 2 मोड़िया है, एक और एक, ये 2। और ये शटर पेरी पे बन रहा है, एंगल पेरी पे। ये दोनों शटर, ये अंदर का हो गया, ये बाहर का बन रहा है शटर बड़ा। मटेरियल देखो कितना बड़ा है, सब एंगल वगैरह है पूरा। सामने देखो, नज़र आ रहा है आपको, ये वहाँ से। और एक ये वाल का कंक्रीट हो रहा है। तो देखो पंप लगा हुआ है। और सपोर्टिंग देखो कितना अच्छे से लगा। पेरी में शटर बनाया है, पेरी में शटर बना हुआ है, एंगल लगाया है, डायरेक्ट जैक, फोल्डिंग भी कितना अच्छा लगाया है। देखो पूरा सपोर्टिंग एकदम मस्त है, 1 नंबर काम है। देखिए आप लोग।
करिए, कमेंट ज़रूर करिए कैसा काम है, अच्छा है। गुड मॉर्निंग दोस्तों, ये देखो आज ब्रिज के वॉल का कंक्रीट चालू है, कंक्रीट हो रहा है। ये देखिए कंक्रीट, ये पंप लगा हुआ है, ये देखिए ये पंप लगा है और ये मिक्सचर लगा है। आज कंक्रीट हो जाएगा। सपोर्टिंग देखिए कितना अच्छे से किया है, बेस्ट एकदम मस्त सपोर्टिंग किया है। ये जा रही है। हेलो दोस्तों, ये देखो ब्रिज का काम चालू है, ब्रिज का वाल कर रहे हैं। पहला वाल है, ब्रिज का पहला वाल चालू किया। हम लोग ब्रिज बना रहे हैं। ये यहाँ से वहाँ तक ब्रिज जाएगा, वो देखो सामने नज़र आ रहा है। ये देखो यहाँ तक ब्रिज है। ये भी एक वाल तैयार हो रहा है ब्रिज का। और उसके बाद वहाँ से ये देखो पाइलिंग हो रहा है, अभी पाइलिंग चालू है। नीचे यहाँ पाइलिंग हो रहा है। और ये हम लोग वॉल का शटर खड़ा कर रहे हैं। ये देखो, देख सकते हो आप, ये देखिए वॉल का शटर खड़ा हो रहा है। ये देखो शटर इधर लगा दिया है। अभी आउटर का शटर लगा रहे हैं। ये देखो इधर 4 मीटर हाइट है। क्रेन लगा हुआ है पूरा सेफ्टी के साथ।
देखो दोस्तों, ये ब्रिज का फाउंडेशन बनने जा रहा है। पहला फाउंडेशन ढलाई होने जा रहा है। ये ब्रिज बनेगा यहाँ पे। ब्रिज का फाउंडेशन ढलाई होगा आज नाइट में। ये देखो कितना हाइट का है, सरिया बांधा है। ये देखो, देख सकते हैं आप लोग। और ये पेरी है। और ये देखो सपोर्टिंग सपोर्टिंग किया है, कितना ज़बरदस्त सपोर्टिंग किया है। ब्रिज बनेगा, 20 मीटर हाइट है इसका। हातिम का दूसरा कंक्रीट होने जा रहा है भाई। हाँ हम जाए पिलाए खातिर कहलक शुगर बतोरे। हाँ मोहित भाई। हाँ जकवा लो लागे चाहिए। हाँ इधर लागे जैक लागे, सब लागे। वीडियो बनाओ तो उल्टा पुल्टा बोल ये तो जाकर जब टॉपिक में काटे ना सब हो जावा वो कट जाएगा। लो लैपटॉप में कितना हो बना सब काट देले और YouTube पे डाले ले। एक इनके कौन वीडियो दे तो कौन इंजीनियर है सब आ गए बड़ा एकदम फेसबुक पे एकदम छा गए। मेरा YouTube पे मेरा फेसबुक में अकाउंट नहीं है। YouTube पे हमारा लगे रोज दुगो आई एगो दुगो आई। लो अमजद भाई, हाँ भाई ऊपर का बनाओ। ऊपर घुमा दो चारों तरफ, इधर से धीरे धीरे घुमाना है। आराम आराम से प्यार से ललका ठीक लिया ये एक जगह खड़ा होकर काम करो। ये काम वाला आदमी देखेगा कितने काम लगता है। काम वाला आदमी साफ होता ना। कर रहा है। चलो छोड़ो इंटरनेट।
नाही